हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक सुंदर चिड़िया दिखा रहा हूँ। ये सुंदर चिड़िया मेरे कॉलेज के खिड़की में बैठी हुई थी और मैं उसे गौर से देख रहा था, लेकिन मैं पहचान नहीं पा रहा था कि वो एक फीमेल चिड़िया है या मेल चिड़िया है। क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि ये मेल चिड़िया है या फीमेल चिड़िया है? देखिए कितनी अदब से बैठी है। मई का महीना चल रहा है, गर्मी बहुत सबको लग रही है और इन चिड़ियों को भी बहुत गर्मी लगती होगी। लगता है उसी वजह से वो छाँव में आकर आराम से बैठी हुई